नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन न्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करो बेनाडेल कप फार्मूला का रिव्यू। दोस्तों बेनाडेल कप फार्मूला बहुत फेमस दवा है, आप सभी जानते हैं। ये जॉनसन एंड जॉनसन का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। ये सर्दी, खांसी, गले में खराश आदि के इलाज में इस्तेमाल की जाती है। ये सबसे असरदार दवा है। इसके अलावा नाक बहना, छींक आना, आंखों से पानी आना, नाक जम जाना आदि के इलाज में भी इस्तेमाल की जाती है। दोस्तों देखते हैं इसका कंपोजिशन। दोस्तों इसमें डायफेनहाइड्रामाइन जो कि एंटी हिस्टामाइन का काम करता है, अमोनियम क्लोराइड और सोडियम साइट्रेट। इसमें इथेनॉल भी है। दोस्तों ये इमेज इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल बेनाडेल का फॉर्मूला खरीदा है। इसके साइड इफेक्ट भी है जैसे सेडेटेशन और ब्रैडिकार्डिया। ये सामान्य है, हमेशा होते हैं ऐसा नहीं। दोस्तों इसकी मात्रा है 2 या 5 साल तक 2.5 ml 2 बार, 6 या 12 साल तक 5 ml 2 बार, 12 साल के आगे 10 ml 2 बार ले सकते हैं। इसे डॉक्टर की सलाह से लेना बेहतर होगा। ये डॉक्टर्स ट्रस्टेड कप फॉर्मूला है। ये सेफ है, इफेक्टिव है। कॉस्ट है सिर्फ 46 रुपीज़ फॉर 50 ml। दोस्तों बेनाड्रिल कप सिरप सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन भी मिलता है। ये दवा प्रेगनेंसी में या ब्रेस्ट फीडिंग में यूज ना करें। अगर आपको वीडियो पसंद है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।